इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्लीप एपनिया के बारे में। एपनिया मतलब विदाउट ब्रेथ। सोते वक्त अगर आपकी सांस बार बार रुकती है तो वो होता है स्लीप एपनिया। बाय डेफिनेशन अगर आप एटलीस्ट 10 सेकंड तक सांस नहीं ले पाते तो दैट इवेंट इज कंसिडर्ड एज एपनिया। और सांस रुकने की वजह से पेशेंट की नींद बार बार डिस्टर्ब होती रहती है और अल्टीमेटली नेक्स्ट डे उन्हें टिपिकल स्लीप एपनिया के सिम्टम्स होते हैं, जैसे एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस, मॉर्निंग हेडेक, टायर्डनेस और लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। स्लीप एपनिया के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं एंड इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ स्लीप एपनिया दैट यू हैव। हेलो एवरीवन, दिस इज प्रणव कायस्था, द फाउंडर ऑफ oxygentimes.com और इस वीडियो में हम समझेंगे स्लीप एपनिया के टाइप्स के बारे में। बेसिकली स्लीप एपनिया 3 टाइप के होते हैं, ऑब्स्ट्रक्टिव, सेंट्रल और मिक्स्ड। शुरू करते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से। ये वाला स्लीप एपनिया तीनों में से सबसे ज्यादा कॉमन है। इस स्लीप एपनिया में अपर एयरवे में ब्लॉकेज होने की वजह से सांस रुकती रहती है। इसका एक काफी नोटिसेबल साइन है स्नोरिंग या खराटे लेना। तो होता क्या है, जब आप सोते हो तो आपकी पूरी बॉडी की मसल्स काफ़ी रिलैक्स हो जाती हैं। मसल्स में रिलैक्स मतलब लूज होके थोड़ा सा एक्सपैंड करना, और पूरी बॉडी के साथ जब थ्रोट मसल्स भी रिलैक्स होती हैं तो आपके एयरवे में सांस के जाने के लिए ज़्यादा जगह नहीं बचती। पेशेंट ब्रीदिंग के लिए एफर्ट तो लगाता है पर एयर ठीक से एंटर ही नहीं कर पाती। रीज़न की बात करें तो ओबेसिटी इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट रिस्क फैक्टर है। अगर आपकी बॉडी में एक्सेसिव फैट है तो काफ़ी चांस है कि आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होगा। इसके अलावा कुछ और भी रीजंस होते हैं, जैसे लार्ज या फिर थिक नेक, स्मॉलर एयरवेज, लार्ज टंग या फिर फैमिली हिस्ट्री। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को ट्रीट करने के लिए आपको एक सीपैप नाम की मशीन लगा के सोना होता है। सीपैप मतलब कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ये मशीन आपको एक मास्क के थ्रू प्रेशराइज्ड एयर डिलीवर करती है, जिससे ब्लॉकेज खुली रहती है और आप इजीली ब्रीथ कर पाते हो। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के केस में बहुत बारी ऑटो बाइपैप नाम की एक मशीन भी बहुत अच्छे से काम करती है। सीपैप या बाइपैप मशीन की फुल प्राइस लिस्ट देखने के लिए गूगल कीजिए सीपैप बाइपैप प्राइस लिस्ट और आपको जाना है oxygentimes.com वाले लिंक पर। यहां पर आपको सभी जेन्युइन मशीन के लेटेस्ट प्राइस और रिव्यूज मिलेंगे। इसके बाद आता है सेंट्रल स्लीप एपनिया। इसमें ब्लॉकेज का कोई इशू नहीं होता, एयरवेज तो ओपन होते हैं पर ब्रेन ब्रीथ करने का सिग्नल ही नहीं देता और सोते वक्त पेशेंट भूल जाता है सांस लेना। देयर कैन बी मेनी रीजंस टू हैव सेंट्रल स्लीप एपनिया, जैसे हार्ट फेलियर, ड्रग यूज, ब्रेन के किसी रीजन में कोई डैमेज या फिर कोई न्यूरोलॉजिकल डिजीज। सेंट्रल स्लीप एपनिया को ट्रीट करने के लिए आपको बाइपैप ST मशीन की जरूरत पड़ती है। अब लास्ट में आता है सबसे रेयर मिक्स्ड स्लीप एपनिया। इस कंडीशन में पेशेंट को ऑब्स्ट्रक्टिव और सेंट्रल स्लीप एपनिया दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। मतलब पेशेंट को ब्लॉकेज भी हो सकती है और ये भी हो सकता है कि कभी कभी ब्रेन ठीक से सिग्नल भी ना दे रहा हो। सो इट्स अ मिक्स्ड कंडीशन। इस केस में भी पेशेंट को बाइपैप ST की ही जरूरत पड़ेगी। टू आइडेंटिफाई इफ यू हैव स्लीप एपनिया, यू कैन book a sleep test at home on oxygentimes.com. Link in the description. Thanks for watching.